हेलो नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप सभी। आशा करते हैं आप सभी अच्छे होंगे। आज के वीडियो में हम बात करने वाले हैं SECR बिलासपुर डिवीज़न का अप्रेंटिस 24-25 सेशन का, जो कि किस कैटेगरी में क्या लगाना है, कौन सा सर्टिफिकेट लगाना है, OBC का, कौन सा SC ST का, कौन सा EWS का, सेंट्रल का चलेगा या स्टेट का चलेगा, किसका कौन सर्टिफिकेट लगाना है, ये भी हम बात करेंगे। आपके सामने देख रहे होंगे दोस्तों, ये सीट दिखा रहा है कि कारपेंटर का टोटल 38 सीट है, कोपा का टोटल 100 सीट है। ऐसे करके हम पहला नंबर तो कास्ट पे बात करेंगे, क्योंकि सबसे ज़्यादा कन्फ्यूजन कास्ट में होता है। अप्लाई का तो आप लोग को पता होगा, NAPS पोर्टल में जाइएगा, इसका नोटिफिकेशन नंबर सर्च मारिएगा, उसमें आएगा, उसके बाद उसमें अप्लाई कर दीजिएगा, आपका जो ट्रेड रहेगा उसमें। लेकिन कास्ट का कन्फ्यूजन इसमें यह आ रहा है कि जैसे कि बात का मतलब उसमें UR EWS से हमको अप्लाई करना है, तो उसमें ओनली UR आ रहा है, जैसे उसमें कास्ट चूज करने का ऑप्शन ही नहीं है, तो आप UR से ही अप्लाई होगा उसमें। तो आपको EWS कहाँ से लगाना है, एक्स सर्विसमैन कहाँ से लगाना है, PWD कहाँ से लगाना है, ये सब आपको ध्यान देना है इस वीडियो में। इस वीडियो में ध्यान देने का यहाँ सबसे पहले बात करेंगे, जैसे कारपेंटर में 4 सीट है, कारपेंटर में 4 सीट है, EWS का तो 4 सीट है, एक सर्विसमैन का 2 सीट है, PWD का। तो आप चलेंगे नीचे, दिखाएंगे आप लोग को पूरा। यदि पोर्टल पर EWS या बहुत मतलब एक सर्विसमैन है, विकल्प उपलब्ध नहीं है, तो जैसे आप EWS में है तो या एक सर्विसमैन में है, तो अगर विकल्प उपलब्ध नहीं है तो अपने वास्तविक वर्ग, जैसे आप जो भी कैटेगरी में हैं वो, जैसे UR OBC SC ST EWS कुछ भी से पोर्टल पर आवेदन करें। एवं EWS आपके पास प्रमाण पत्र होना चाहिए, मतलब सर्टिफिकेट होना चाहिए। उसको आपको फिजिकली मतलब बिलासपुर ही आना पड़ेगा। बिलासपुर डिवीज़न का अप्रेंटिस है, बिलासपुर से ही निकाला गया है, बिलासपुर ही आपको आना है। आके कार्यालय में देना मतलब जमा करना होगा या भेजना होगा, लेकिन भेजने से ज़्यादा सटीक है हमको लगता है आप आके दे दीजिए, क्योंकि आके देने से आपका कन्फर्म हो जाएगा। 99% चांस है कि आपका हो जाएगा, क्योंकि EWS किन्हीं को पता नहीं रहता है कि हमको कैसे जमा करना है। इसीलिए मैं बहुत ज़्यादा कोशिश करके टाइम निकाल के आपके लिए एक वीडियो लाए हैं EWS के कारण और एक सर्विसमैन और PWD के कारण। अगर आप लोग को ज़्यादा कुछ नहीं समझ में आ रहा है तो आपको नीचे दिए गए मतलब एक नंबर है 97 52 87 66 39, इस पर आप कॉल कर लीजिए, पता कर लीजिए कैसे क्या करना है, कब आना है। ऐसे तो आप ज़्यादा तो मंडे से लेके मतलब सोमवार से लेके शुक्रवार तक आप जाइए, अच्छा रहेगा। मतलब शनिवार को ऑफिस बंद होता है, ओपन भर्ती अनुभाग करके एक ऑफिस है वहाँ कैंटीन के पास, DRM ऑफिस में कैंटीन है, उसका बगल में है, जस्ट अपोजिट में। वहाँ पे आप लोग जाके फिजिकली जमा कर दीजिए 10 बजे से 6 बजे के, या नहीं 6 बजे क्या 4 बजे के बीच ही आप जमा कर दीजिए। लेकिन आप लोग जाकर जमा कर दीजिएगा तो आपका अप्रेंटिस होना कन्फर्म हो जाएगा, क्योंकि UR में थोड़ा कटअप ज़्यादा चल जाता है, बहुत ज़्यादा नहीं लेकिन थोड़ा ज़्यादा जाएगा। बिलासपुर का ऐसे भी कटअप थोड़ा कम रहता है, इसलिए कि यहाँ 3rd मेरिट लिस्ट तक आता है, 1st 2nd 3rd 3 मेरिट लिस्ट यहाँ आना ही आना है। पहला नंबर तो इसके पिछले साल किया गया था क्या कि हर एक जगह क्या है कि अगर 100 सीट है तो 150 कैंडिडेट को ही DV के लिए बुलाया जाएगा, लेकिन यहाँ नहीं, यहाँ 100 सीट है अगर तो 300 से 400 कैंडिडेट को बुला लिया जाएगा। फर्स्ट टाइम ही मतलब एक सीट पे 2-3 बंदे को सिलेक्ट कर लिया जाता है, लेकिन फिर भी 3rd मेरिट लिस्ट आया था। इस बार भी ऐसा ही होगा, लेकिन 3rd मेरिट लिस्ट आएगा। चलिए दोस्तों, आप लोग प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा, इसी तरह के नोटिफिकेशन लाने के लिए। सूचना आगे आते रहेगा दोस्तों। धन्यवाद।